प्यार चाहे ऑनलाइन हो या फिर खतों के जरिए, GIFs और इमोजीज के जरिए हो या फिर गुलाब के फूल के जरिए, इशारों इशारों में बातें करके हो या फिर वीडियो कॉल पे अजीब अजीब शक्लें बनाकर, प्यार तो प्यार होता है। बेहद खूबसूरत, बेहद बेबाक प्यार होता है। सो माई डियर फ्यूचर, वो चांदनी जब तक रात देता है हर कोई साथ, तुम मगर अंधेरों में न छोड़ना मेरा हाथ।